नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं आओ बदले हम और मैं हूं आपके साथ राधिका चौधरी। तो आओ बदले हम में हमें बदलना है, बदलने की जरूरत है। और क्यों है? क्योंकि 2021 में कोरोना काल चल रहा है। इस बीच कलाकार हमारे साथ जुड़ते हैं क्योंकि ये जो लड़ाई है कलाकारों के संग, या यूं कहें हमें सकारात्मकता से लड़नी है। और क्यों लड़नी है? क्योंकि इस वक्त सबसे ज्यादा जो समय है वो ये सोचने में बीत जाता है कि कल क्या होगा। जिस तरह से खबरें सामने आ रही हैं, कल अच्छा होगा और बहुत अच्छा होगा। वो इसलिए होगा क्योंकि संगीत की दुनिया में आपको खो जाना है और आपको अपने आप को बदलने की जरूरत है। मास्क लगाना है, सैनिटाइजर का प्रयोग करना है। और बार बार हम आपसे अपील करते हैं कि जीवन में कुछ भी हो जाए लेकिन हमें हमारी सुरक्षा खुद करनी है। और इसी के चलते आज हमारे साथ दो राजस्थान के महान कलाकार जुड़ने वाले हैं, संगीत की दुनिया में अपना नाम कमाने वाले। आपको बता दें कि बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहले दोनों कलाकारों से मिलवा दें। दिलबर हुसैन साहब, बहुत स्वागत है आपका, राजस्थान से जुड़ गए हैं। आदिल हुसैन साहब भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, दोनों सिंगर हैं और महान कलाकार हैं। सबसे पहले दिलबर साहब का स्वागत करते हैं जिन्होंने कई अवार्ड अपने नाम किया है। और उसी के साथ ये पूछना बनता है कि कोरोना काल चल रहा है, संगीत की दुनिया में कोरोना काल की वजह से सुर ताल बिगड़ गए हैं या वो उतने ही बरकरार हैं? नमस्कार। सबसे पहले तो 24/7 का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जी कि मुझे आज अपने चाहने वालों से मुखातिब होने का मौका दिया। जी हाँ, बिल्कुल सुरों के माध्यम से बिल्कुल तैयारियां हैं। जी दिलबर साहब, सुन पा रहे हैं आप? जी हाँ, बिल्कुल आ रही है। ठीक है, चलिए आदिल हुसैन साहब आप बताइएगा, क्योंकि बात हम संगीत की कर रहे हैं। तो सबसे पहले संगीत की दुनिया को अगर हम देखें कि 2021 और 2020 में हर कोई लड़ रहा है, चाहे वो आम जनता हो या फिर आप कलाकारों की बात करें, कितना बदलाव देख रहे हैं खुद में कि कोरोना ने बदल दिया है बहुत कुछ। पहले तो आप सभी को नमस्कार। जी मैं बताना चाहूंगा कि कोरोना का म्यूजिक फील्ड से लेके हर एक फील्ड जो है उसके अंदर बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ा है। सबसे बड़ी तो बेरोजगारी जो है पूरे भारत में ज्यादा बढ़ी है। और कोरोना को लेके लोग बाग जिस तरीके से एक कह सकते हैं कि ध्यान नहीं रख रहे हैं उस चीज को, वो कोरोना चलता जा रहा है। और अगर अपन ध्यान रखें तो उतना ही जल्दी गाड़ी पटरी पे आएगी और उतना ही जल्दी हम कलाकारों को भी मौका मिलेगा आप लोगों को वापस से दिल बहलाने के लिए आपका, और नए नए गाने, अच्छे अच्छे सॉन्ग आपको सुनाने का। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। आपने आदिल हुसैन साहब, कहीं ना कहीं 2021 में कोरोना की लड़ाई हम लड़ रहे हैं तो कलाकारों पर भी असर पड़ रहा है। ना तो म्यूजिक के लिए अगर हम कहें कर पा रहे हैं, नए गाने ना सामने आ पा रहे हैं, जितनी भी चीज़ें हो रही है थोड़ी थोड़ी हो रही हैं। दिलबर हुसैन साहब, सबसे पहले तो एक गाना गुनगुनाइएगा, क्योंकि हमारे अस्पतालों में ऐसे ऐसे लोग हैं जो लड़ रहे हैं, फ्रंट लाइन पर हमारे ऐसे ऐसे लोग हैं जो इस मौत का सामना कर रहे हैं, उनके लिए एक गाना बनता है और बहुत खूबसूरत गाना। सबसे पहले आप। जी हाँ, ये जैसा कि कोरोना महाबीमारी का सामना हम सभी कर रहे हैं और सभी बहुत परेशान हैं। कईयों के अपने बिछड़ गए, कई इस स्थिति से गुजर रहे हैं, इस माहौल से गुजर रहे हैं और बड़ा गमगीन माहौल है। लेकिन इस गमगीन माहौल में किसी भी तरह का माहौल हो, खुशी का हो, गम का हो, रंज का हो, तो संगीत का बड़ा योगदान रहता है। और संगीत एक ऐसी चीज है, एक ऐसी साधना है कि मुश्किल वक्त में हिम्मत बताती है, मोटिवेशन देती है। तो एक, क्योंकि दुनिया में सबसे बड़ी कोई चीज है वो है प्यार, मोहब्बत। तो मैं एक इस मुश्किल दौर में अपने सभी देशवासियों को हिम्मत बताते हुए कि प्यार है, मोहब्बत है, तो हम सब इस कोरोना से एक दिन लड़ जाएंगे और ये कोरोना एक दिन हार जाएगा। तो एक सॉन्ग में नजर कर रहा हूँ, छोटा सा, लीजिएगा। स्वागत है, स्वागत। दिल क्या करे जब किसी को किसी से प्यार हो जाए, क्या बात है। जाने कहाँ कब किसी से किसी को प्यार हो जाए। ऊंची ऊंची
ऊंची दीवारों से क्या बात है, इस दुनिया की रस्में वाह, हो ना कुछ तेरे बस में चूली ना कुछ मेरे बस में दिल क्या करे जब किसी को किसी से प्यार हो जाए। क्या बात है, क्या बात है, और बहुत सुंदर इसी बस यही कहना चाहूंगा, इस प्यार के जरिए ही हमें जीतना है इस कोरोना से। है। मतलब आप समझा रहे हैं कि प्यार सबसे करिएगा पर कोरोना से मत करिएगा। जी हाँ, बिल्कुल। इससे थोड़ी दूरी बनाकर रखिएगा और इससे प्यार व्यार तो करना ही नहीं है। जितना जल्दी हो हम चाहते हैं कि ये हमारे घरों से हमारे देश से भाग जाए और हट जाए। और आदिल हुसैन साहब, जी संगीत की दुनिया में सुरताल बनाने वाले, अपने नाम को छोटी सी जगह से देश भर में कमाने वाले, एक गाना आपकी तरफ से हो जाए और मैं चाहूँगी कि सबसे पहले आप वो गाना सुनाइएगा जिस गाना आपसे ज़्यादातर लोग सुनना चाहते हैं। तो मैं करूँगी कि मेरे मौला हो करम, ये गाना मैं आपसे सुनना चाहूँगी क्योंकि बहुत अच्छा और बहुत बेहतर गाते हैं आप। बिल्कुल बिल्कुल, मैं वो सॉन्ग आपको बिल्कुल सुनाता हूँ जी, ये मैं ऊपर वाले से एक प्रार्थना के रूप में ये सॉन्ग पेश कर रहा हूँ हम सभी के लिए। स्वागत। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, तुमसे फरियाद करते हैं हम, क्या बात, तुमसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम। और उस ऊपर वाले से बस इतना सा कहूंगा, है। ये ज़मीं और ये आसमां तेरे कब्जे में है दो जहां, वाह, सब पे तू ही तो है मेहरबान, हम तेरे दर से जाए कहाँ, क्या बात है, क्या बात है, तू ही सुनता है सबकी सदा, तू ही रखता है सबका करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। ऊपर वाले से बस यही प्रार्थना है कि जल्द से जल्द कोरोना खत्म हो। क्या बात है निशान हुसैन हालत साहब। सही हो। आदिल साहब, जितनी आपकी तारीफ सुनी वो आवाज़ के ज़रिए समझ में आती है कि दुआएं कबूल हो और हमारे मौला अल्लाह ताला और ऊपर वाला प्रभु बहुत जल्द इस कोरोना को अपने पास ही बुला ले और हम लोगों को आज़ाद कर दे। यकीनन पूरे देश भर को बांध कर रखा है घरों के अंदर। अच्छा, दूसरा यहाँ पर ये और चीज़ आती है दिलबर साहब, एक तावते की हम बात करें, बार बार कह रहे थे कि घरों में रहें, अब तावते की तरफ से मौसम विभाग की तरफ से कह रहा है कि अभी भी घरों में रहें। अरे घरों में कहाँ बैठे, मतलब समझ में नहीं आ रहा कितना घरों के अंदर बैठे। तो मौसम बड़ा हुआ बेईमान और ये मौसम तावते के साथ बेईमान हो रहा है, सुनाइएगा। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। है। और जैसा कि ताऊ तूफान भी हमारे ऊपर मंडरा रहा है, हाँ। तो वही इस मौसम को और इस बीमारी को, इस मुश्किल को एक मौसम के जरिए संदेश देते ये सॉन्ग में नजर कर रहा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, हमें लोगों को कहना है कि मौसम बेईमान हुआ है, डरने की जरूरत नहीं है। जी बिल्कुल। ओ आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा क्या बात है, बेईमान है आज मौसम, आने वाला कोई तूफान है, कोई जी तूफान है आज मौसम, ओ आज मौसम